अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, मज़े में होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको अपनी अमान में रखे। तो आज मैं आपके लिए एक रेमेडी लेकर आई हूँ गले और खांसी के लिए और नज़ला ज़ुकाम के लिए। बहुत ही मज़े का कावा है ये और बहुत ही अच्छा है। तो देखते हैं ये कैसे बनता है। ये मैंने अदरक लिया है, दालचीनी ली है, ये 2 स्टिक्स हैं छोटी छोटी, अदरक का टुकड़ा लिया है और इलायची ली है, छोटी इलायची। साथ में 1 कप मैंने पानी का लिया है। बहुत ही जल्दी से बन जाता है ये कावा, बहुत ही सिंपल है। और आजकल जैसे आपको पता है कि सीज़न चेंज हो रहा है, गले ख़राब, फ्लू सबको हो रहे हैं, तो इसके लिए बेस्ट है ये। आप लोग बनाएं, 1 से 2 दफ़ा आप पिएंगे तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। ये मैंने पानी डाला है, उसमें सब चीज़ें डाल दी हैं और इसको मैं अच्छे से पकाऊंगी। और ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह ये पक रहा है। इसका कलर भी आप देखें थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है, ये हल्का सा इसमें पिंकिश सा कलर आ जाएगा। तो ये मैं अपने ऊपर, अपनी फैमिली पे ये मैं ट्राई कर चुकी हूँ, इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। तो मैंने सोचा आपसे भी शेयर किया जाए। और ये देखें कलर इसका चेंज हो गया और ये अल्हम्दुलिल्लाह पक गया है। तो मैं आपको इसको कप में डाल के दिखाती हूँ। और ये देखें मज़ेदार सी अदरक और दालचीनी का कावा तैयार है। आप लोग भी ये घर में सबको बना कर दें और इंशाल्लाह इससे बहुत फ़ायदा होगा। बच्चों को भी आप दे सकते हैं, गला ख़राब, खांसी से बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। ये इम्यूनिटी बूस्टर भी है। तो मुझे बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे। फ़ी अमान अल्लाह।